then in that situation, because there are sometimes some statues which is an evidence. Now that statue cannot be moved. So a photograph of a statue is an evidence. That secondary evidence is accepted. Secondary evidence is also accepted when the officer of the court has compared the original with the secondary and certified it. That compared with the original, then it is also accepted. So there are multiple situations where the secondary evidence can be taken on record. Now there are some further situations that documents jab hum produce kar dete hain, exhibit kara lete hain, usko hum court ke samne insist karte hain ki ye prove ho gaya. Abhi dekhiye, kai baar bahut sari situations aisi aati hain ki document prove karne ke liye forensic expert ki opinion chahiye hoti hai. To kai baar hum application karte hain ki sab is document ki forensic jaanch karai jaye. Forensic jaanch court allow karta hai. Forensic jaanch hokar report aa jati hai. Report hamare favor mein aate hi hum khush ho jate hain ki dekho sab prove ho gaya na document. Please understand that is not proving of the document. Forensic report is not proof of the document's ingenuity. You will have to still prove the document by calling that forensic expert into the witness box and cross-examining him. Abhi recently, I conducted a CBI trial. I'll tell you. A forensic expert had given an opinion that this, yes, this document is genuine. We summoned that witness, forensic expert, into the witness box. And incidentally, the lady who appeared in the witness box as the forensic expert was a South Indian lady. So my first question to that lady was, what is your mother tongue? And the moment I asked the question, the judge said, irrelevant. I said, no, it's very relevant. As I said, कि हमको ये encounter करना पड़ता है, judges तुरंत, नहीं ये बेकार का question है. इससे क्या मतलब है, forensic expert की mother tongue क्या है? And I said, it's very important. Finally, after a little altercation, he allowed. ठीक है मैडम, बताइए क्या आपका mother tongue है? And she said, Malayalam. And I said, what other languages you are fluent in? She said, English and Hindi. Said, very well. The document was in Hindi. So I said, all right. I just presented a Hindi newspaper to her. One paragraph, I said, please read to the court. And she fumbled. Fluency in Hindi, in colloquial language, is one thing, and fluency in Hindi or any other language to read a document is another thing. And when she fumbled, I stopped my cross-examination. I said, thank you very much. And trust me, we won the case. Because the expert who's not even expert into that language, how could he give a certificate that this document is genuine? Because what forensic experts do, postmortem, those who have conducted postmortems are called in the witness box. You have to cross-examine them. Just because they are proficient in their own profession does not mean that whatever they have written is a gospel's truth. You can still find out that you've done something wrong. I'll tell you, in one of the trials, there was a Bhilai steel plant trial. When we were young, we were training as a lawyer. My father was engaged to conduct a trial on behalf of the laborers of Bhilai steel plant on those
laborers who were working on the furnace, जो स्टील प्लांट की भट्टियाँ होती हैं जिस पर लोहे को पिघलाया जाता है, उन पर काम करने वाले लेबर्स की आईसाइट वीक हो गई तो उनको रिट्रेंच कर दिया गया। उन लेबर यूनियन की तरफ से हमारे फादर को एंगेज किया गया था कि रिट्रेंचमेंट इज़ नॉट द राइट थिंग, आप इनको ट्रांसफ़र कीजिए क्योंकि अगर इनकी आईसाइट वीक हुई है, और आईसाइट इसलिए वीक हुई है क्योंकि ये आप ही के एम्प्लॉयमेंट में काम करते हुए इनको ये डेफिशिएंसी हुई है। स्टील प्लांट का ये कहना था कि नहीं साहब, इनकी एज की वजह से आईसाइट वीक हो गई और अब ये फर्नेस पे काम करने लायक नहीं बचे हैं, इसलिए इनको हम रिट्रेंच कर रहे हैं। उस कंटेंशन को सपोर्ट करने के लिए उन्होंने आई एक्सपर्ट को बुलाया, आई सर्जन जो विटनेस बॉक्स में आया, उसने कहा साहब ये सब मैंने एग्जामिन किया इन लोगों को और ये सब एजिंग की वजह से इनकी आईसाइट वीक हो रही है। एंड ट्रस्ट मी, उस आई सर्जन का जब क्रॉस एग्जामिनेशन शुरू हुआ, आप मानेंगे नहीं, द कोर्ट एटमॉस्फियर वॉज सच दैट वेदर ही इज द आई सर्जन और वी लॉयर्स आर आई सर्जन्स, ठक्कर जी की बात मुझे याद आ रही कि रीडिंग, आप अगर आई सर्जन को क्रॉस एग्जामिन करने गए हैं तो इतनी रीडिंग उस आई के ऊपर कर ली आपने कि जिसने वो पूरे कोर्स करके जाने कितनी सर्जरी की और आप एज अ लॉयर उसको क्रॉस एग्जामिन कर रहे हैं कि कहाँ आप गलत हैं। ये एजिंग से जो आईसाइट वीक होती है और फर्नेस पे जो आईसाइट वीक होती है उसका डिस्टिंक्शन कर पाना, आई थिंक इट इज ओनली पॉसिबल व्हेन यू रीड, यू हैव टू डू वेरी हार्ड वर्क। तो आगे बढ़ते हैं, मैंने आपको दो कैटेगरीज बताई, पहला 5 to 55 कैन बी टाइटल एज वॉट, वॉट आर यू प्रूविंग, रेलेवेंसी ऑफ फैक्ट्स, फैक्ट इन इश्यू। दूसरा मैंने आपको बताया सेकेंड कैटेगरी प्रूफ का, हाउ डू यू प्रूव, तो हाउ का आंसर है आइदर बाय ओरल स्टेटमेंट ऑफ द विटनेसेस और बाय प्रेजेंटिंग द डॉक्यूमेंट्री एविडेंसेस बिफोर द कोर्ट, एंड आई हैव टोल्ड यू दीज कैटेगरीज। थर्ड कैटेगरी, जो थर्ड क्लासिफिकेशन है पार्ट थ्री, जो कि मेरे हिसाब से टाइटल किया जाना चाहिए हु, हूज टू प्रूव। सो पहला है व्हाट इज टू प्रूव, हाउ टू प्रूव एंड हूज टू प्रूव। सो सेक्शन 101 to 167 आपको आंसर देगा हूज टू प्रूव, और वो बिगिन ही होता है सेक्शन 101 कि हु कैन बी विटनेस। आई एम सॉरी, आई जस्ट हैव वाटर। अगर आप 101 देखें तो 101 बिगिन होता है हु कैन बी अ विटनेस, और आंसर इज द सेक्शन बिगिंस ऑल द पर्संस कैन बी विटनेस, ऑल हु आर कॉम्पिटेंट टू मेक अ स्टेटमेंट इन द विटनेस बॉक्स आर गुड विटनेसेस। यहां तक कि सेक्शन 102 से कहता है डम पर्सन कैन ऑल्सो बी अ विटनेस, जो बोल नहीं सकता वो भी विटनेस हो सकता है, क्योंकि वो बोल नहीं सकता पर उसने देखा तो है, किसी घटना को अगर उसने देखा है तो वो उस घटना का वर्णन या तो पढ़ा लिखा है तो राइटिंग में कर सकता है, नहीं तो इशारों से कर सकता है। सो 102 सेज दैट इवन अ डम पर्सन कैन बी अ विटनेस, सो ऑल द पर्संस कॉम्पिटेंट कैन बी विटनेस, इवन अ डम पर्सन कैन बी अ विटनेस। आप देखिए इसके बाद एविडेंस एक्ट में 104 के बाद आपको कौन विटनेस हो सकता है, कौन इस बात को प्रूव करने के लिए जिम्मेदार है कि व्हाट का आंसर क्या है और हाउ का आंसर क्या है, वो लिस्ट है।
सो अगर आप देखें तो एक्सेप्शन सिर्फ 105 है, सेक्शन 105 को छोड़कर सारा बर्डन उस व्यक्ति पर है जो किसी तथ्य को लेकर कोर्ट में गया है. द पर्सन हु अफर्म्स अ फैक्ट इज रिस्पॉन्सिबल टू प्रूव इट. द पर्सन हु अफर्म्स अ फैक्ट इज रिस्पॉन्सिबल टू प्रूव इट. एक्सेप्शन इज ओनली 105 एक्सेप्शन ऐसे है क्योंकि अगर आप आईपीसी को देखें तो आईपीसी में जनरल एक्सेप्शंस दिए हुए किसी भी ऑफेंस के जनरल एक्सेप्शंस हैं, लिस्ट है पूरी. और अगर एक एक्यूज आकर कहता है कि सर दिस ऑफेंस वाज फॉलिंग अंडर द कैटेगरी ऑफ जनरल एक्सेप्शंस, मैंने तो प्राइवेट डिफेंस में ये मार दिया इसको, तो इस केस में 105 कहता है द बर्डन शिफ्ट्स ऑन अक्यूज्ड. He will have to prove that the case falls under general exception. अगर आप ये डिफेंस ले रहे हैं कि ये ऑफेंस नहीं था सर, ये तो प्राइवेट डिफेंस था, तो फिर आपको प्रूव करना पड़ेगा कि ये प्राइवेट डिफेंस था या इस कैटेगरी में ये फॉल कर रहा है. तो 105 इज एन एक्सेप्शन. रेस्ट ऑल इफ यू सी फ्रॉम 104 डाउन अप टू 111, ये सारे प्रोविजन्स, बर्डन ऑफ प्रूफ इज ऑन द पर्सन हु इज अफर्मिंग और हु इज मेकिंग दैट फैक्ट बिफोर द कोर्ट और ब्रिंगिंग द फैक्ट बिफोर द कोर्ट. ये आपको 101 से 111 तक सारा मिलेगा, एक्सेप्शन 105 है. अब देखिए सेकेंड कैटेगरी में कुछ डॉक्यूमेंट्स पब्लिक डॉक्यूमेंट्स हैं और फिर सेक्शन 79 से लेकर 90 ए तक, 79 टू 90 ए देर आर प्रिजम्पशंस. प्रिजम्पशंस क्या हैं? जहां पर कोर्ट प्रिज्यूम करता है कि ये तो सत्य है. अब आप अगर ये बात कहकर कोर्ट में आए हैं तो आप इसे डिसप्रूव कीजिए. बर्डन इज शिफ्टेड बिकॉज कोर्ट इज बिगिनिंग विद द प्रिजम्पशन दैट द फैक्ट इज ट्रू. नाउ प्रिजम्पशंस आर क्लासिफाइड इनटू टू एरियाज ऑफ द इंडियन एविडेंस एक्ट. मैंने बताया फर्स्ट एरिया ऑफ प्रिजम्पशन की लिस्ट इज अंडर सेक्शन 79 टू 90 ए, एंड द सेकेंड एरिया ऑफ प्रिजम्पशंस इज फ्रॉम सेक्शन 111 ए टू 114 ए. यहां फिर प्रिजम्पशंस हमारे सामने आते हैं. जहां पर हु टू प्रूव है वहां पर ये जब प्रिजम्पशन की लिस्ट आती है तो इससे फिर से वो बर्डन शिफ्ट हो जाता है. जब कोर्ट प्रिजम्पशन से ही बिगिन कर रहा है कि ये फैक्ट तो प्रूव्ड है, अब आप बताइए कि ये कैसे प्रूव्ड नहीं है. सो द वेयर द प्रिजम्पशन इज देयर देन द बर्डन ऑफ प्रूविंग शिफ्ट्स.